Yes, a very good morning to all of you. So we have started with the revision of chapter number one, real numbers. Yesterday I was telling you the definition of आपको बाहर जाके हंसाओ, प्लीज जाओ, आपने उसके साथ इंटरेक्ट करके हंसना है ना, जाओ दोनों जाओ बाहर जाओ. रियल नंबर्स की वी हैव स्टार्टेड विद द डेफिनेशन दैट रियल नंबर इट कंसिस्ट ऑफ रैशनल एंड इरैशनल. Every number which can be represented on number line is known as real number. This is the definition of real number, right? So then we see that real number, they are categorized into two category. One is rational number. And another is irrational numbers. One is rational number, another is irrational number. Rational number, they are of the form p by q, where p and q are integers and q not equal to zero. All the definitions are very important for one mark questions. Aapko pata hai ki concept hi aayenge, definitions aayenge, so you have to be very very careful about the definitions, right? So where p and q are integers and q not equals to zero. For irrational number, we have done three definition. First was very easy, which is not rational, that is irrational. अगर हमने पूरे real number system को दो हिस्सों में divide कर दिया, जिसमें कि एक part में हमने बोला कि rational होंगे, दूसरे में irrational होंगे. तो नेचुरली इरेशनल वही होगा जो रैशनल नहीं है. इरेशनल विल बी दैट नंबर विच इज नॉट रैशनल. ठीक है, सेकंड डेफिनेशन हमने की थी, इट इज ऑफ द फॉर्म रूट एम, वेयर एम इज नॉट ए परफेक्ट स्क्वायर, वेयर एम इज नॉट ए परफेक्ट स्क्वायर. इट इज ऑफ द फॉर्म रूट एम, where m is not a perfect square, right? And rational numbers में ही सारे हमारे पास आ जाएंगे, natural numbers, whole number, integers, they all come under the category of rational numbers, right? Then we have started about the LCM and HCF concept in the real number chapter, that what is the HCF of two numbers and what is the LCM of two numbers. So if we are talking about HCF, HCF is highest common factor. अगर हम दो नंबर्स का HCF निकालें, सपोज देयर आर नंबर 12 एंड 18, वी हैव लर्नड टू फाइंड द HCF एंड LCM इन टू वेज. वन इज यूजिंग द फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अरिथमेटिक्स, अनदर इज द डिवीजन मेथड, राइट? फंडामेंटल थ्योरम ऑफ द अरिथमेटिक आई विल टेल यू, बट अभी के लिए समझाने के लिए मीनिंग इसका आई एम डूइंग द डिवीजन मेथड. The divisor which gives the remainder to be zero. जिस divisor से हमारे पास remainder का answer zero आ जाए, that divisor becomes the HCF. That means HCF of 12 and 18, this comes out to be 6. What are the characteristics of HCF of two numbers? It is smaller than both the numbers. इक्वल भी हो जाता है कभी, वन के केस में एक नंबर के इक्वल हो जाता है, क्योंकि वन का अगर आप किसी के साथ एच सी एफ लोगे आंसर वन नहीं आएगा. ठीक है, इन दैट केस एच सी एफ बिकम इक्वल टू वन ऑफ द नंबर. इट इज स्मॉलर देन बोथ ऑफ द नंबर्स, दोनों नंबर से छोटा है. नेचुरली अगर दोनों नंबर से छोटा है तो इट विल बी द डिवाइजर ऑफ द नंबर. ठीक है ना, ये दोनों का डिवाइजर होगा, इट विल डिवाइड बोथ ऑफ द नंबर.
जो दो नंबर्स हमारे पास हैं HCF दोनों को क्या करेगा, डिवाइड करेगा, इट विल डिवाइड बोथ द नंबर्स। और इन अदर वर्ड्स वी कैन से दैट HCF इज फैक्टर ऑफ बोथ द नंबर्स। HCF दोनों नंबर्स का जो HCF का आंसर आता है, HCF इज अ फैक्टर ऑफ बोथ द नंबर्स। HCF इज फैक्टर ऑफ बोथ द नंबर्स। एंड व्हेन वी विल डू द प्रॉब्लम सम बेस्ड ऑन HCF, रिमेंबर वन थिंग दैट 99.9% when the word maximum is mentioned, maximum, highest, that question will be deal with HCF. So this is the description of HCF. It is a common factor, highest common factor to both of the numbers, right? So it is smaller than both of the numbers. So that's why it will not be divisible, rather it will divide both the numbers. So I'm writing the second characteristic, it will divide both of the numbers, right? So HCF, or you can say the number which divides the two numbers becomes the factor of the number. So that means HCF is always the factor of the given numbers, right? HCF dono ka factor hota hai, always. Then जो अगर पेपर में कभी मैक्सिमम या हाईएस्ट वर्ड से रिलेटेड, फाइंड द मैक्सिमम नंबर ऑफ बॉल्स दैट कैन बी प्लेस्ड इन द बॉक्स, फाइंड द मैक्सिमम नंबर ऑफ द स्टूडेंट दैट कुड बी अरेंज्ड ऑन द बेंचेस, लाइक दिस एनी वर्ड प्रॉब्लम वेयर द मैक्सिमम वर्ड इज मेंशन्ड, 99.9% दैट क्वेश्चन डील विद HCF. मैंने 0.11% छोड़ा है क्योंकि कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिसमें लिखा मैक्सिमम होता है, निकालना एलसीएम होता है, विल डील विद दोस क्वेश्चंस आल्सो, बट इन द स्टार्टिंग यू शुड रिमेंबर दैट मैक्सिमम एंड हाईएस्ट वर्ड प्रॉब्लम दैट इज डील विद द कॉन्सेप्ट ऑफ HCF, ठीक है? दिस इज द मीनिंग ऑफ HCF. नाउ लेट मी स्टेट द फंडामेंटल थ्योरम एंड विद द हेल्प ऑफ फंडामेंटल थ्योरम लेट अस फाइंड HCF. चलो पहले एलसीएम को एक्सप्लेन करती हूँ उसके बाद. अब हम इन्हीं नंबर्स की अगर एलसीएम की बात करें, देन वी नो दैट एलसीएम इज द लीस्ट कॉमन मल्टीपल. एलसीएम इज लीस्ट कॉमन मल्टीपल. डेफिनेशन से क्लियर है, इसकी फुल फॉर्म से क्लियर है कि जो एलसीएम होता है वो दोनों का मल्टीपल होता है. एंड हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, HCF के नाम से पता चल रहा है कि जो HCF होता है वो दोनों नंबर्स का फैक्टर होना चाहिए, ठीक है? सो इफ आई फाइंड LCM ऑफ 12 एंड 18 बाय डिवीजन मेथड, सो वी विल बी हैविंग इट लाइक दिस, 12 एंड 18 दिस इज 36, LCM कम्स आउट टू बी 36. सो व्हाट वी ऑब्जर्व अबाउट LCM, दिस इज द मीनिंग. फर्स्ट प्रॉपर्टी इज LCM इज bigger than both the numbers LCM is bigger than both the numbers, right? Second, LCM is वो HCF जो होता है वो divide करता है, and LCM divide होता है. LCM is divisible by both the numbers. LCM is divisible by both the numbers. If in the exam it is written, find the greatest number which divides both of the number, divides word will itself indicate that it is a question of HCF. If it is written, find the number which is divisible by, least number which is divisible by, जहाँ पे divisible by word mention है, that question we are going to deal with LCM. LCM is divisible by both of the numbers.
and it is bigger than both of the numbers. आप देख लो मैंने 12 and 18 का LCM निकाला, it comes out to be 36, which is bigger than 12 as well as 18. ठीक है. Third, whenever we are having the questions about problems like minimum and least. मिनिमम एंड लीस्ट वर्ड से डील करने वाली जो हमारी प्रॉब्लम्स हैं, मोस्ट ऑफ द टाइम वी विल डील इट विद द हेल्प ऑफ एलसीएम. कोई वर्ड प्रॉब्लम आ जाए जहां पे लिखा हो फाइंड द मिनिमम नंबर ऑफ कैंडीज विच कैन बी डिस्ट्रीब्यूटेड टू अमंग द स्टूडेंट, दैट मीन्स वी हैव टू फाइंड द एलसीएम. ठीक है. सो दिस इज द मेन डेफिनेशन ऑफ एलसीएम एचसीएम. देखो वट एवर आई एम स्पीकिंग, वट एवर कॉन्सेप्ट आर देयर, उन्हीं में से क्वेश्चन वन वन मार्क के बन के आ जाने हैं. So it's very important that you should learn the concepts and each and every word of the book should be in your mind when you're going to appear in the exam. Only then you can crack 40 MCQs properly. Otherwise, so 40 में से पीछे से zero जाने में भी जो है वो time नहीं लगेगा और आगे से four जाने में भी time नहीं लगेगा. ठीक है ना. पीछे से zero गई, चार number रह गए, आगे से four गया, zero रह गए. अब आप देख लो कि आपने दोनों को हटाना है क्या, दोनों को एक साथ जोड़ना है. ठीक है सिमरप्रीत, सो इट इज अप टू यू. सो दिस इज द मीनिंग ऑफ एलसीएम एंड एचसीएफ. लेट अस दिस एंड द मेथड दैट वी हैव अडॉप्टेड टू फाइंड एलसीएम एंड एचसीएफ, इट इज कॉल्ड डिवीजन मेथड ऑफ फाइंडिंग एलसीएम एंड एचसीएफ. लेट अस स्टार्ट विद द नेक्स्ट थ्योरम ऑफ द चैप्टर, दैट इज फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अरिथमेटिक्स. What is fundamental theorem of arithmetics? यहाँ पे क्या प्रॉब्लम है वैसे? पार्थी का वेब बेंच पीछे हो रहा. फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अरिथमेटिक्स दैट एवरी कंपोजिट नंबर. So what is the difference between composite and prime number, Madhav? What are the composite numbers? Composite numbers. Define composite numbers. What are the composite numbers? 6th, 7th, 8th, 9th. Sari classes mein karke aaye hum. Nahi aata? Very good. What are the prime numbers? That are not divisible except when. ठीक बताया. जिनको दो दो घरों में जाना अलाउड होता है, या तो वन का घर या फिर अपना घर, किसी और के घर में नहीं वो जा सकते, उनको बोलते हैं प्राइम नंबर्स. जिनके सिर्फ दो ही फैक्टर्स होते हैं, वन एंड इटसेल्फ. कंपोजिट इसके उल्टा होता है. द नंबर विच इज हैविंग मोर देन टू फैक्टर्स एक्सेप्ट वन एंड इटसेल्फ आर कॉल्ड कंपोजिट नंबर्स. फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अरिथमेटिक करने से पहले बैठ जाओ, आपको दो डेफिनेशंस अच्छे से आनी चाहिए, दैट व्हाट आर द प्राइम नंबर्स एंड व्हाट आर द कंपोजिट नंबर्स. प्राइम नंबर्स आर दोज व्हिच आर हैविंग ओनली टू फैक्टर्स, वन एंड इटसेल्फ, एंड कंपोजिट नंबर्स आर दोज व्हिच आर हैविंग मोर देन टू फैक्टर्स, दैट मींस एक्सेप्ट वन एंड इटसेल्फ. वन और अपने आप को छोड़ के अगर कोई और फैक्टर किसी नंबर का आ जाता है, दैट नंबर इज कॉल्ड कंपोजिट नंबर. हाँ जी, दो से ज्यादा होना चाहिए. वन इटसेल्फ तो हो गई होगा, वन और इटसेल्फ को छोड़ के अगर कोई फैक्टर आ जाता है तो उसको हम कंपोजिट कहेंगे. फॉर एग्जांपल, सिक्स इज ए कंपोजिट नंबर, इट इज हैविंग फैक्टर वन टू थ्री एंड सिक्स इटसेल्फ. 42 इज ए कंपोजिट, जिसको तोड़ा जा सकता है प्राइम फैक्टर्स में, दैट इज कॉल्ड कंपोजिट नंबर. बट फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अरिथमेटिक्स इज, फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अरिथमेटिक्स इज दैट एवरी कंपोजिट नंबर can be written as product of primes in a unique way except the order of the powers of the prime numbers. What I mean to say, ki agar mere paas koi composite number hai,
कुछ एक लेट मी टेक 50 इट कैन बी रिटर्न एज प्रोडक्ट ऑफ प्राइस. एवरी कंपोजिट नंबर कैन बी रिटर्न एज प्रोडक्ट ऑफ प्राइस इन ए यूनिक वे. यूनिक वे मीन्स इफ आई गिव द क्वेश्चन दैट गेट द प्राइम फैक्टराइजेशन ऑफ 650 एवरी वन विल डू आंसर ऑफ एवरी चाइल्ड विल बी द सेम. यूनिक वे होगा, कोई अलग अलग तरीके से आप इसको मतलब इसके आंसर जो है वो वेरी नहीं करेंगे, आंसर विल बी द सेम. दैट मीन्स फंडामेंटल थ्योरम सेज दैट एवरी कॉम्पोजिट नंबर कैन बी फैक्टराइज एज प्राइम नंबर्स इन द फॉर्म ऑफ प्राइम नंबर्स इन अ यूनिक वे. ठीक है, एंड ऑर्डर ऑफ द प्राइम फैक्टर्स डजंट मैटर. ऑर्डर ऑफ द प्राइम फैक्टर डजंट मैटर मीन्स सम ऑफ द चाइल्ड कैन राइट 13 इन फ्रंट एंड 2 रेज टू स्क्वायर आफ्टर ऑल्सो. Order of the prime factor doesn't matter, but the breaking of the prime factors that will be in the breaking it in the prime factors that will be in the unique way. Every composite number can be factorized, can be written as the product of prime numbers, and this factorization is always unique except the order of prime numbers. It doesn't matter, provided the order of prime numbers, it doesn't matter that in which order you are writing the prime numbers. Sometimes in the prime factorization, when we take the LCM, and suppose that this is like this, main isko likh leti hu 52, aise hum karte hain isko. Students, when they used to write it in the factors form, they write one as well. And that becomes wrong because one is neither prime nor composite. One is a neutral number. It is na to kehta hai ki main prime banunga na composite banunga. Main apne aap mein jo hu wahi hu. Theek hai? One kya hai वैसे? Kaisa number hai? Natural number. One is a natural number. One is an integer. One is a rational number. Zero is a rational number. No. रैशनल नंबर क्या होता है? इन द फॉर्म पी बाय क्यू, जिसका न्यूमिरेटर भी हो डिनोमिनेटर भी हो. जीरो का न्यूमिरेटर डिनोमिनेटर है दोनों, कार्तिक नहीं है? अगर मैं कहती हूं है ये ले, तो फिर आपने कैसे बोल दिया कि जीरो रैशनल नंबर नहीं? जीरो इज ए रैशनल नंबर एट इट कैन बी रिटन इन द फॉर्म पी बाय क्यू. इसका तीन कंडीशन होती है, नंबर शुड हैव न्यूमिरेटर एज वेल एज डिनोमिनेटर. Numerator and denominator both should be integers, second qualification. And third is, in the denominator, there should not be zero. So zero is a rational number. What you can say about pi, Karthik? Is pi a rational number? Chalo, ye main aage karwaungi. Pi is a rational number. Karwaati hu main. Aage hum decimal expansion karenge na, fir bataungi. चलो नाइन्थ में करके आए हुए हैं अदरवाइज हम. सो दिस व्हेन यू आर राइटिंग द प्रोडक्ट ऑफ प्राइम फैक्टर्स ऑफ ए नंबर नेवर राइट वन इन द कंपोजिशन. वन को कभी भी नहीं लिखना बिकॉज वन इज नाइदर प्राइम नोर कंपोजिट. समटाइम्स द स्टूडेंट डू द प्राइम फैक्टराइजेशन लाइक दिस दैट डू द प्राइम फैक्टराइजेशन ऑफ दिस दे डू इट लाइक दिस. वो कहते हैं हमें एलसीएम ही लेना होता है प्राइम फैक्टर्स में, हम फोर से ले लेते हैं, बट फोर इज नॉट अ प्राइम नंबर. सो हाउ यू कैन स्टार्ट विद द फोर एज अ फैक्टर बिकॉज फोर इज नॉट अ प्राइम नंबर. वी हैव टू डू द प्राइम फैक्टराइजेशन, सो वी हैव टू चूज द प्राइम नंबर्स फॉर डिविजन. बाद में आप यहाँ पे लिख सकते हो ये आप, क्योंकि अभी तो शो ही नहीं होना कुछ पेपर में, नथिंग मैटर्स. But sometimes students used to write 4 here in the prime factorization. ठीक है, तो ना तो हमने कंपोजिट नंबर को लिखना है प्राइम फैक्टर्स में एंड ना ही हमें वन को लिखना है. ठीक है, वन इज नाइदर प्राइम नोर कंपोजिट. इज इट ओके? दिस इज फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अरिथमेटिक. वट इज द यूज ऑफ फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अरिथमेटिक? वट काइंड ऑफ क्वेश्चन कैन बी देयर फ्रॉम द फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अरिथमेटिक?
First of all, first question is to judge whether the given number is composite or not. Question था ना हमारी book में 17 × 13 + 1 × 13 tell whether it is composite or prime. किसी number को composite या prime judge करने के लिए fundamental theorem of arithmetic is the best way. जैसे कि मैं आपको question लेके साथ में करवाती हूँ. See page number 11. Page number 11. Check whether check whether 7 × 6 × 5 × 4 × 3 × 2 × 1 + 5 is a composite number or not. देखो ये जो नंबर हमारे पास लिखा हुआ है तो कुछ बच्चे इसी को ही प्राइम फैक्टराइज करना शुरू हो जाते हैं और कह देते हैं कि हर जगह प्राइम फैक्टर्स आ गए, इसको 2 × 2 लिख दिया, इसको 2 × 3 लिख दिया, ये ऑलरेडी प्राइम है, सो देयरफॉर इट इज अ कंपोजिट नंबर. बेटे दिस एक्सप्रेशन इट इज कंसिस्टिंग ऑफ टू टर्म्स. व्हेनेवर इन मैथ्स प्लस और माइनस साइन इज देयर, देयर आर टू टर्म्स, फर्स्ट टर्म एंड सेकंड टर्म. अंटिल और अनलेस वी आर नॉट मेकिंग इट अ सिंगल टर्म, वी कांट टेल whether it is a composite or prime. So there are two methods. या तो आप सारा सोल्व करके इसको दोबारा प्राइम फैक्टराइज करो, या फिर क्या करो, दो टर्म्स हैं, दोनों में से 5 कॉमन आ रहा है, कैलकुलेशन को इजी बना दो, प्लस 1, राइट. नाउ डू द मल्टीप्लीकेशन. जो हमारा गिवन नंबर था, इट बिकम्स इट कम आउट एज प्रोडक्ट ऑफ टू प्राइम नंबर्स. व्हेन ए नंबर इज रिटन इन द फॉर्म एज प्रोडक्ट ऑफ प्राइम, दैट नंबर इज कॉल्ड कौन सा नंबर? कंपोजिट नंबर. सो हाँ जी, नहीं तो फिर हम प्रोडक्ट ऑफ प्राइम्स लिख के दिखाएंगे ना, हाँ है ना. वैसे तो ये भी नहीं मैटर करता कि लिख के दिखाएंगे कि नहीं, हाँ, क्योंकि अगर यहाँ पे 108 भी होता तब भी मैंने टाइम नहीं वेस्ट करना था इसको आगे करने के लिए, तब भी हमें पता ही था कि 1008 जो है कंपोजिट है, तो गिवन नंबर हो गया कंपोजिट. ठीक है, सो दिस नंबर इट कैन बी ब्रोकन इन द फॉर्म एज प्रोडक्ट ऑफ द प्राइम्स, इसको तोड़ा जा सकता है, सो दैट्स व्हाई इट इज अ क्या कंपोजिट नंबर. दैट नंबर विच कैन बी ब्रोकन एज अ प्रोडक्ट ऑफ द प्राइम्स इज नोन एज कंपोजिट नंबर. दिस इज द फर्स्ट एप्लीकेशन ऑफ द फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अरिथमेटिक विद द हेल्प ऑफ विच वी कैन डिटेक्ट वेदर द गिवन नंबर इज कंपोजिट और नॉट. इज इट ओके? चलिए, what is the next application of fundamental theorem of arithmetic? Let us see. With the help of fundamental theorem of arithmetic, we can find the LCM and the HCF of the given numbers. Fundamental theorem ki help se hum given numbers ka LCM and HCF jo hai wo find kar sakte hain. Just a minute, wait. Let me take three numbers, 72, 36 and 120. All these are composite numbers. सारे composite हैं, क्योंकि सबके one और itself को छोड़ के सारे two के table में आ रहे हैं. मतलब एक एक भी factor अगर one and itself को छोड़ के हो जाए तो that is a composite number. Composite number can be written as the product of primes. चलो इसको लिखते हैं 72 को. हाँ, कोई भी हो, मैंने एक बोल दिया. दिस बिकम्स अ प्राइम फैक्टराइजेशन ऑफ 72. राइट इट इन द पावर फॉर्म. दिस विल बी 2 raised to power 3 × 3 raised to power 2. सिमिलरली विल डू इट फॉर 36.
this becomes 2 raised to power 2 into 3 raised to power 2. 2 raised to power 2 into 3 raised to power 2. Let us do it for 120. This becomes 2 raised to power 3, 3 raised to power 1, 5 raised to power. With the help of fundamental theorem of arithmetics, we can find the HCF and the LCM of the given numbers that we are stating. So, आप सबको पता है कि जो HCF होता है वो तीनों नंबर से स्मॉलर होता है. HCF is smaller than all the numbers. जितने भी नंबर्स का हम HCF ले रहे होते हैं उनका जो आंसर आता है वो उसकी वैल्यू तीनों नंबर से छोटी होती है. तो when I am talking about HCF, यहाँ पे ये जो इसकी प्राइम फैक्टराइजेशन है इट विल हेल्प अस टू रीच द HCF. व्हेन आई एम टॉकिंग अबाउट HCF आई विल टेक द स्मॉलर पार. पहली बात तो ये होगी कि मुझे स्मॉलर पार लेनी पड़ेगी क्योंकि मुझे इसको छोटे से छोटा रखना है. राइट एक तो स्मॉलर पार और छोटा रखने का तरीका क्या होता है कि जितने भी प्राइम फैक्टर्स हर एक में अक्कर हो रहे हैं उनमें से सिर्फ कॉमन प्राइम फैक्टर्स को ही आप अपनी आंसर लिस्ट में लोगे. To make it smaller, we will take least power of the common prime factors. पहला prime factor 2 है. पहले देखो कि क्या ये सब में है. Common होगा तभी हमारे answer में आएगा. इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है. What is a smaller power? 2. So HCF में 2 की power 2 है. ठीक है? So now let us see the second prime factor. Here it is 3. इसमें भी 3 है, इसमें भी 3 है. इसका मतलब common factor है. It can go in the answer. With which power? 3 raised to power 1 will go in the answer. Reason being, we want to make the HCF the smaller one, right? So it will be 3 raised to power 1. So if I look at 5, 5 is not common factor to all of these. So it will not be the part of the answer list, right? So let us finalize it. HCF comes out to be 12. And you see this HCF, it is smaller than this. तीनों से छोटा है. Moreover, it divides all of them. 72 को भी divide कर रहा है, 36 को भी और 120. This satisfies the definition of HCF, which in the starting we have done. So what is HCF? This is the least power of the कौन सा prime factors? Common prime factor, not every prime factor. Least power of the common prime factors, right? So let us see the LCM. If we are looking at LCM, LCM we know that it is bigger than that of all the numbers. So that means when we are finalizing the LCM of two numbers, we will take highest power of each prime factor. Ek to highest li taki isko bada bana sake. Kisi prime factor ko isme chhodna nahi hai because we want the bigger answer. Humne ye nahi dekhna ye common hai ke nahi. Humne to sirf power bigger dekhni hai aur usko utha ke rakhna hai. First prime factor is 2. The highest power is 3. 2 raised to power 3. Second prime factor is 3. And the highest power is 2. 3 raised to power 3. And the third prime factor is 5. हमें 5 को भी लेना है लिस्ट में because we want to, it to be bigger. So this is 5 raised to power 1. This comes out to be 360. LCM is bigger than all the number and it is divisible by all the numbers. It doesn't divide it, rather it is divisible by. So 360 divisible by 72, 36 and 120. Is it okay? This is the second application of fundamental theorem of arithmetic with the help of which we can find. Aise aa sakta hai paper mein, which of the following theorem is used to find the LCM and HCF of the number? Fundamental theorem, Pythagoras theorem, Thales theorem, aur ek aap Euclid's lemma laga lo. So which one is fundamental theorem of arithmetic? Anything in any form can be there in the exam and you can't say ki humne ye kiya nahi hua, humne ye karwa. Everything is in the book. कोई उठा उठ के आ जाएगा ना बाद में कि मैम ये तो क्लास में हमने, मैंने बुक के पेज खोल के दिखा देने कि एवरीथिंग इज इन द बुक. सब कुछ बुक में है. एनसीईआरटी बुक में ईच एंड एवरी कॉन्सेप्ट इज एक्सप्लेन्ड. इफ यू आर रीडिंग ईच एंड एवरी वर्ड ऑफ एनसीईआरटी थॉरली देन नोबडी इज स्टॉपिंग यू टू गेट गुड मार्क्स.
तो इसलिए आप एनसीईआरटी के कॉन्सेप्ट्स जो हैं वो अच्छे से आपने करके जाने, राइट। चलिए बस करो जी, एक ही बनाना है, एक ही बनेगा, पेपर का भी कुछ नहीं पता। अब जो आपकी एक्सरसाइज 1.1 है उसमें उसने बोला है फाइंड द एलसीएम एंड एचसीएफ, वी हैव डन। ये जो सेकंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ क्वेश्चन है, सेकंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ क्वेश्चन, दे हैव बीन डिलीटेड फ्रॉम द सिलेबस बिकॉज यूक्लिड लेमा हैव बीन डिलीटेड। जब यूक्लिड लेमा ही डिलीट हो गया तो उस पे बेस्ड क्वेश्चंस करने का तो कोई सवाल ही नहीं उठता, राइट। लेट अस डिस्कस एग्जांपल नंबर 4, पेज नंबर 6। स्वीट सेलर हैज 420 काजू बर्फी, ठीक है केशव रिक्की, 420 काजू बर्फी है एंड वन, मुझे नहीं पता व्हाई यू पीपल आर लाफिंग, मतलब मेरे को कुछ नहीं पता था, मैंने तो वैसे ही इंटरेक्ट किया आपके साथ, मुझे आई डोंट नो एनीथिंग, ठीक है। देन 130 बादाम बर्फी, शी वॉन्ट्स टू स्टैक देम इन सच अ वे दैट ईच स्टैक हैज द सेम नंबर एंड दे टेक अप द लीस्ट एरिया ऑफ द ट्रे। अगर ट्रे में हम बर्फीज अरेंज कर रहे हैं और हम ये चाहते हैं कि वो ट्रे के लीस्ट एरिया को कवर करें तो हमें स्टैक में मैक्सिमम बर्फीज रखनी पड़ेंगी। देखो लीस्ट, वर्ड लीस्ट है, मैंने क्या बोला था कि 0.01% पॉसिबिलिटी ऐसी भी होगी जहां पे लीस्ट वर्ड लिखा होने के बावजूद भी कम, लीस्ट मिनिमम हम एचसीएफ निकालेंगे। ये वही क्वेश्चन है, टू कवर द लीस्ट एरिया द शॉपकीपर हैज टू प्लेस द मैक्सिमम बर्फीज। क्वेश्चन आपने हमेशा जो आपका गिवन थिंग है ना उसके साथ टैकल करना है। आपकी गिवन चीजें जो है वो बर्फीज हैं, ठीक है, ट्रेज नहीं है कि आपको लीस्ट ट्रे, तो इसका मतलब मैं फटाफट से एलसीएम निकाल लूं। ट्रेज का नंबर नहीं दिया हुआ, वी आर गिवन द नंबर ऑफ बर्फीज, हमें क्वेश्चन को बर्फीज के अकॉर्डिंगली टैकल करना है। When the area of the tray will be least? तब least area cover होगा? If the burpees are maximum, so you have to find the HCF. We'll continue tomorrow. Stay tuned and do as much hard work as you can for the revision test. Revise the syllabus thoroughly. Only then you will be able to do the exam properly.